हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो मैं जा रही हूँ यहाँ पे मार्केट, हमें लाना है थोड़ा सामान और मार्केट। तो हमें लाना है थोड़ा सामान क्योंकि हम जिठानी जी हमारी जो हैं उनकी जो अभी भी शादी हुई थी फरवरी में, तो हमें लाना है उनके लिए सामान। उनकी जो है ना वो जा रही है सोगी। हाँ लेके चलोगी, सोगी लानी है और सोगी का सामान जाएगा। सो कपड़े लत्ते हैं और श्रृंगार का सामान वगैरह है, ये सारी बहुत सी चीज़ें लेके आनी हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे मार्केट में, आपको मिलाते हैं, दिखाते हैं मैं क्या क्या लेके आएंगे हम लोग। तो यहाँ पे हम सब लोग पहुँच गए हैं मार्केट, आप लोगों को दिखाते हैं। हम ज़्यादा दूर नहीं गए थे, पास वाली ही मार्केट में गए थे सामान लेने के लिए। तो यहाँ हम पहुँच गए हैं दुकान के अंदर। हम लोग देख रहे हैं इनके लिए, मतलब जो हमारी जेठानी जी हैं उनके लिए देख रहे हैं कुर्ती और ब्लाउज, क्योंकि उनके जो ब्लाउज है ना वो सारे वैसे हो गए हैं, वो हैं प्रेग्नेंट, तो उनके ब्लाउज है ना सारे टाइट हो गए हैं। तो हम लोग ये ब्लाउज़ देख रहे हैं। और आजकल ये नई ब्रांड आई हुई है ब्लाउज़ों की, सनील के ब्लाउज हैं। ये पहले काफ़ी टाइम पहले बहुत चलते थे, लेकिन अब ये फिर से स्टार्ट हो गए हैं। तो हम लोग ब्लाउज़ देख रहे हैं। हमने एक ही ब्लाउज़ लिया था इन्होंने कि पहले हम पहन के देखेंगे, अगर सही आया तो सही है, फिर और लेके जाएंगे। तो हमने कुर्ती पसंद की हैं और हमने ब्लाउज़ भी पसंद किए हैं। और ये ब्लैक ब्लाउज़ वैसा वाला नहीं जो आजकल चल रहे हैं कपड़े नुमे वाले, तो ये थोड़ा दिक्कत देते हैं सर्द गर्मियों में। और ये वाला जो ब्लैक लेके आया, तो ये जेठानी जी देख रही हैं हमारी, ये वाला जो हम लेके आए थे ये बहुत कम्फर्टेबल था ब्लाउज़, तो इसीलिए फिर हम इसी को लेके आए थे। और हमें लेना था थोड़ा बहुत श्रृंगार, तो हम लोग श्रृंगार की दुकान पे भी जाएंगे लेने के लिए। और यहाँ हमने कुर्ती वगैरह सब पसंद कर ली हैं और सब सारी पैक भी करा ली हैं। तो यहाँ पे हम आ गए हैं मतलब श्रृंगार वाली दुकान पे, क्योंकि हमें श्रृंगार भी पसंद लेना था थोड़ा बहुत, क्योंकि जो सोगी में श्रृंगार वगैरह भी जाता है ना, तो फिर वो श्रृंगार भी हमें लेना था। तो इन भैया से हम बोल रहे हैं कि हमें दिखा दीजिए, तो ये बोल रहे चलिए। और जो वो थोड़ा और बहुत हिसाब कर रहे थे वो, तो यहाँ पे हम चूड़ी वगैरह लिपस्टिक वगैरह देख रहे हैं। तो लो जी, हम लोग आ गए हैं मार्केट से और अब जाके आप लोग देख सकते हो काफ़ी थक गए हम लोग। और आप लोग देख सकते हो, और यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में, क्योंकि आज ये चले गए थे ऐसे ही, इन्होंने खाना नहीं खाया था, क्योंकि इन्होंने खाया था दोपहर में खाना खा लिया था, तो इन्होंने शाम की भूख नहीं लगी थी। ये बोल रहे थे मैं कुछ नहीं खा के जाऊँगा। तो फिर हम लोग मार्केट चले गए थे और मार्केट से आके तो मतलब फिर मैंने अपने लिए और बाबू के लिए पराठा बनाया है। हमने कि कुछ भी नहीं है, सब्ज़ी रखी हुई थी, तो मैंने सोचा चलो अपने लिए 2 रोटी सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे मात्र 2 रोटी सेकी है। बाबू ने ना अपना पराठा दीदी के पास ऊपर बनवा लिया है। बोले दीदी आप मेरा पराठा बनाओगे, मतलब मेरी दीदी से वो दीदी बोलता है, अपनी मौसी से वो दीदी बोलता है कि दीदी आप मेरा पराठा बनाओगे। तो यहाँ मेरी बन गई है रोटी। तो मैंने 2 ही रोटियाँ बनाई हैं बस। उन 2 रोटी में बाबू भी आ जाएगा तो हम दोनों लोग निपट फ्री हो जाएंगे इन 2 रोटियों में। और अभी मुझे बहुत सारा काम करना है। आप लोग देख सकते हो बराबर किचन में मेरे बराबर में रखी हुई हैं बोतलें भरने के लिए, उनको भरना है। ये सारी बोतल मैंने ना धो के रख दी, खाना वगैरह खाया था ना, तो ये सारी बोतल है ना हम साथ ही साथ धो के रख देते हैं। जैसे कोई बाहर वाला भाई पानी पिए तो भी जूठी वगैरह ना लगे, तो इसलिए हम साथ ही साथ धो के रख देते हैं। तो मैं सारी बोतल ये धो के रख दी थी। तो मुझे अब करनी है मतलब साफ़ सफाई थोड़ी हल्की पूरी, क्योंकि बेडशीट वगैरह मुझे क्लीन करनी है। और यहाँ मैंने रोटी सेक दी है, तो मैं दीदी से ऊपर पूछ रही हूँ कि दीदी रोटी बाबू की आप बना लोगे कि मैं बनाऊँ। तो उन्होंने बोला मैं बना लूँगी। यहाँ मैं रोटी रख दूँगी, वो जो बोला ना सिल्वर वाला पेपर आता है उसमें ही पैक करके रख दूँगी, तो रोटी पसीजेंगी नहीं। 2 रोटी टिफिन में कटोरी में करके रख दूँगी, बाद में अपना सारा काम फ्री करके उसके बाद खाऊँगी खाना वगैरह।
मैं आ गई हूँ कमरे में। आप लोग देख सकते हो कितना सारा बाबू ने सामान बिखरा दिया। मतलब वो चाहे पढ़े ना पढ़े, लेकिन उसकी सारी किताबें है ना बेड पे ही बिखरा के डाल देता है कि उसके बाद वो ना कहीं किताबें पढ़ खोल के देखेगा, कहीं पढ़ने बैठ जाएगा, कभी कुछ करेगा, कभी किताबों से खेलने लग जाएगा। और कभी कलर है, कलर को है ना इसने मतलब इसके बर्थडे पे ना इसको काफ़ी कलर मिले थे, ड्राइंग बुक मिली थी, कलर मिले थे, काफ़ी कुछ मिला था इसके बर्थडे पे। इसने सारे कलर है ना अपने दीवार में घिस डाले हैं। आपको किसी दिन वीडियो में मैं दिखाऊंगी कि सारे कलर इसने दीवार में घिस डाले हैं। तो इसने ना सारे कलर बर्बाद कर दिए हैं। और अब ये मतलब किताब कॉपी ही आई है ना, तो उनसे ही इसने खेल बना लिया। अब ना उनसे पढ़ता भी रहता है, खेलता भी रहता है। अगर उसकी किसी ने उस टाइम पे भर के रख दी, खेलने के टाइम पे किताब वगैरह उठा के रख दी या भर के रख दी, तो समझो इतना रोता है, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा घर सिर पे उठा लेता है। तो यहाँ पे मैंने कर ली है बेड शीट की सफाई। और आप लोग कह रहे होंगे कि मैंने ना बेड शीट मतलब उठा के नहीं झाड़ी। मैंने उठा के झाड़ी थी, लेकिन है ना बीच बीच में मेरे फ़ोन में पता नहीं क्या गड़बड़ हो जाती है, वीडियो बंद हो जाती है, रुक जाती है, इसलिए मेरी वीडियो आधी साल मुझे ना काटनी पड़ती है। तो यहाँ मैंने ना कल रात को लगाई थी मशीन, तो वो कपड़े मैंने आज सुबह सुखाए थे। तो वो कपड़े है ना मतलब पानी पड़ गया। मैं ना दिन में पड़ के लेट के सो गई थी, क्योंकि संडे था ना, तो मतलब सॉरी संडे नहीं था, फ्राइडे था। तो मैं ना मतलब सो गई थी दिन में। स्कूल वगैरह 5 बजे उठूँगी तो फिर दिन में तो नींद आ ही जाएगी। तो मैं सो गई थी, तो मुझे पता है सारे कपड़े मेरे गीले हो गए पानी में। मुझे बिल्कुल ही पता नहीं चला कि मेरे सारे कपड़े गीले हो गए हैं। और फिर मैं दीदी ने आवाज़ लगाया, उन्होंने चिल्लाया, तब मैं जाके कपड़े उतारे। सारे सूखे सुखाए कपड़े सारे ऐसे गीले हो गए। फिर मैंने ऐसे ही घर में डाल दी, सारे ये पंखे में सूख जाएंगे और सब धूप निकलेगी, जो बचेगी थोड़ी बहुत कसर रह जाएगी कपड़ों में, तो वो मैं सुबह सुखा दूँगी धूप में। तो यहाँ पे मैंने कुर्सी पे डाल दिए कुछ कपड़े बाथरूम के गेट पे डाल दिए, कुछ गेट पे डाल दिए, कुछ रस्सी पे डाल दिए, इसलिए तो मैंने रस्सी बांध रखी हुई है। और हल्की पूरी कर दूँगी बेड वगैरह की बाहर की क्लीनिंग सफाई। और ये रह गए हैं मतलब डब्बा डिब्बी, इनको सेट करने। बार कुछ उतारो ना तो रह जाते हैं, गड़बड़ हो जाती है, डब्बा डिब्बी इधर उधर से बिखर जाते हैं। तो इसलिए ना इसमें बहुत सी चीज़ डब्बा डिब्बी है ना बेकार पड़े हुए थे, वो भी मैं निकाल के फेंक दूँगी, उन्हें हटा दूँगी। और सरफ वगैरह कुछ करने को रह गया था, तो उनको भी करा के रख दूँगी। और दूसरी सी है ना ये सैनिटाइज़र की हैं, तो मैं इनको हटा दूँगी, ये बेकार हो गई हैं। तो यहाँ पे रह गए हैं बोतल वगैरह भरने के लिए, जो मैंने बात को बताई थी कि सारी बोतल मैंने धो के रखी थी, उनको मैं भर के फ्री कर दूँगी। और मैं भी कर दूँगी वीडियो का एंड। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, न्यू हो तो सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय, लव यू एंड टेक केयर।